मैं डॉक्टर शुभम कुमार सीसी सजनवा में पोस्ट हूँ। बदलते मौसम एवं भीषण गर्मी में बचने के कुछ निम्न उपाय हैं जो आदमी को गर्मी में इसको संभल के रहना चाहिए और इसको अपने आप को देखभाल करना चाहिए। आम आदमी को हीट स्ट्रोक एवं भीषण गर्मी में बचने के लिए पर्याप्त एवं स्वच्छ पानी पीना जरूरी है। धूप में हल्के सूती के कपड़े पहने और बाहर निकलने पर सिर को ढक कर धूल से बचने के लिए मास्क का प्रयोग करें, क्योंकि इस समय गर्मी में धूल एवं गर्मी दोनों से आंखों को बहुत से और श्वास संबंधी कुछ समस्याएं होती है। इससे मास्क का प्रयोग करना बहुत जरूरी है। 12 बजे से 3 बजे के बीच में निकलने से बचना बहुत जरूरी है, क्योंकि 12 से 3 में गर्मी अत्यधिक रहती है। इसमें खाना खाने में तरल पदार्थ का प्रयोग करें, जैसे कि छाछ, नींबू, नारियल पानी इत्यादि। इसमें ताजे फल का प्रयोग करना एवं सलाद का, हरी सब्जी का प्रयोग करना बहुत जरूरी है। बासी खाना न खाएं, ताजा खाना खाएं। खाना खाने से पहले हाथ विशेष रूप से धोने पर ध्यान देना जरूरी है।